देखिए, जिस तरह से पूरे के पूरे प्रदेश में और देश में इस बात की चर्चा है कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने जो जहरीली कफ सिरप पिलाई, जिससे गरीब के बच्चों को मारने का काम किया और अरबों खरबों रुपए कमाकर लोग विदेश भाग गए, और भारतीय जनता पार्टी की सरकार उन लोगों को संरक्षण देने का काम कर रही है। तो ऐसे लोगों को सरकार तुरंत गिरफ्तार करे, जेल भेजने का काम करे। सत्र का पहला दिन है आज, क्या किसी मुद्दे पे बात? आज हर मुद्दे पे वो गरीब, मजदूर, किसान, नौजवान, बुनकर, बेरोजगार, अधिवक्ता, शिक्षक, शिक्षा मित्र, हर मुद्दे पे सरकार को घेरने का काम करेंगे। आप देख रहे हैं बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, और अब तो सारी सीमाएं टूट गई। जहर बेच रहे हैं, दवाई के नाम पर जहर, मेडिसिन के नाम पर जहर। बड़े बड़े लोग शामिल हैं, धन्ना सेठ शामिल हैं। इनके घर कब बिल्डोजर जाएगा? इनके घर कब बिल्डोजर जाएगा? मासूम पूछ रहे हैं, मासूम तड़प रहे हैं, मासूम तड़प रहे हैं। अभिभावक को ये नहीं पता, जिसका पेशेंट एडमिट है उसे ये नहीं मालूम कि इनमें क्या ये पिला रहे हैं, क्या खिला रहे हैं। 60 कंपनियां खोली गई, 60 कंपनियां खोली गई, और उसमें करोड़ों रुपए का, 10,000 करोड़ रुपए का टर्नओवर हुआ है, और जहर बेचा जा रहा है। जहर का धंधा बंद करें सर।